सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय चार। सुलेमान के श्रेष्ठ गीत अध्याय चार। हे मेरी प्रिया, तू सुंदर है, तू सुंदर है। तेरी आंखें तेरी लटों के बीच में कबूतरों की सी दिखाई देती है। तेरे बाल उन बकरियों के झुंड के समान हैं, जो गिलात पहाड़ की तलान पर लेटी हुई दिखाई पड़ती हो। तेरे दांत उन कतरी हुई भेड़ों के झुंड के समान हैं, जो नहाकर ऊपर आए हो और हरेक ने दो दो बच्चे दिए हो और उनमें से किसी का साथी जाता नहीं रहा। तेरे होठ लाल रंग की डोरी के समान है और तेरा मुंह मनोहर है। तेरी कनपटिया तेरी लटों के नीचे अनार की फांसी देख पड़ती है। तेरा गला दाऊद के गुम्मट के समान है, जो अस्त्र शस्त्र के लिए बना हो और जिस पर हजार ढाले टंगी हुई हो। सब ढाले शूरवीरों की है। तेरी दोनों छातियां मृग के दो जुड़वे बच्चों के तुल्य है, जो शोषण फूलों के बीच में चरता हो। जब तक दिन ठंडा न हो और छाया लंबी होते होते मिट न जाए, तब तक मैं गंधरस के पहाड़ और लोबान की पहाड़ी पर चला जाऊंगा। हे मेरी प्रिया, तू सर्वांग सुंदरी है, तुझ में कोई दोष नहीं है। हे दुल्हन, तू मेरे संग लबानों से चलिया। तू अमाना की चोटी पर से, शनीर और हेरमुन की चोटी पर से, सिंहों की गुफाओं से, चीतों के पहाड़ों पर से दृष्टि कर। हे मेरी बहन, हे मेरी दुल्हन, तूने मेरा मन मोह लिया है। तूने अपनी आंखों की एक ही चितवन से और अपने गले की एक ही कंठी से मेरा हृदय मोह लिया है। हे मेरी बहन, हे मेरी दुल्हन, तेरा प्रेम क्या ही मनोहर है। तेरा प्रेम दाख मधु से क्या ही उत्तम है और तेरे इत्रों का सुगंध सब प्रकार के मसालों के सुगंध से क्या ही अच्छा है। हे दुल्हन, तेरे होठों से मधु टपकता है, तेरी जीभ के नीचे मधु और दूध रहता है और तेरे वस्त्रों का सुगंध लबानोन का सा है। मेरी बहन, मेरी दुल्हन, किवाड़ लगाए हुए बारी, किवाड़ बंद किया हुआ सोता और छाप लगाया हुआ झरना है। मेरे अंकुर उत्तम फल वाली अनार की बारी के तुल्य है, जिसमें मेहंदी और सुम्बुल, जटामासी और केसर, लोबान के सब भांति के पेड़ों समेत मुश्क और दालचीनी, गंधरस, अगर आदि सब मुख्य मुख्य सुगंध द्रव्य होते हैं। तू बारियों का सोता है, फूटते हुए जल का कुआ है और लबानों से बहती हुई धाराएं हैं। हे उत्तर वायु, जाग, और हे दक्षिण वायु, चलिया, मेरी बारी पर बहो, जिससे उसका सुगंध फैले और मेरा प्रेमी अपनी बारी में आकर अपने उत्तम उत्तम फल खाए।